डियर फ्रेंड्स, मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि कॉमन कोल्ड में आप कौन सी लोजेंजिस जहाँ मार्केट में जो मेडिकल शॉप पे अवेलेबल होती हैं, सिंपल कैंडीज आप कौन सी ले सकते हो। सिंपल आप उसमें देखें, स्ट्रेप्सिल भी आती हैं, विक्स भी आती हैं, कार्डल भी आती हैं, और कुछ ऐसी ड्रग्स भी आती हैं जैसे सिट्रीजीन है, मॉन्टिल्यूकास्ट है, कोल्ड टाइम है। अगर आपको साथ के साथ ब्रीथिंग प्रॉब्लम है, सांस लेने में दिक्कत आ रही है, तो आप सालब्यूटामोल का कफ सिरप जो आता है वो भी ले सकते हो। ये जो सिरप हैं, जहाँ आपकी लोजेंजेस हैं, जो आपकी स्ट्रेप्सिल्स हैं, जो आपके थ्रॉट को रिलैक्स करती हैं, एंटी इन्फ्लामेटरी का काम करती है। अगर आप सेट्रीजिन प्लस मॉन्टिल्यूकास्ट लेते हो, जो मार्केट में अवेलेबल टेबलेट है, तो वो भी आपके थ्रॉट को रिलीफ देती है। ये आपको डॉक्टर से भी प्रिस्क्राइब करवा के ले लेनी चाहिए। जो मस्ट सब्सक्राइब एस एस बी फार्मा लर्निंग यूट्यूब चैनल।